ladder 5 meter long, rest on horizontal ground and leans against a smooth vertical wall at an angle of 70 degree with horizontal. The weight of the ladder is 900 newton and acts at the middle. The ladder is at the point of sliding when a man weighing 750 newton stands on a rung 1.5 meter from the bottom of the ladder. So we have to calculate the coefficient of friction between ladder and the floor. So welcome to MKT Education. This is Engineer AC Sahu, Faculty Expert Engineering Mechanics. So in this class we will discuss the question and answers of your chapter 3. So we have discussed in previous class 8 number of questions. Today we will discuss about the ladder and your wedge friction, right? Question answer of ladder and wedge friction. So the first question about the ladder friction is, a ladder 5 meter long rests on horizontal ground and leans against a smooth vertical wall at an angle of 70 degree with the horizontal, right? So as for the question, first of all I am drawing the diagram, so you will be very clear about that. So first of all, here a ladder is there, so let us draw a ladder. Ladder joins upon what a CD, jothre ame upward move kari paribe upar ko jai paribe. So suppose this is the horizontal surface and or the ground, you can say the floor ame kari paribe, and this is the vertical wall, right? And ladder, according to the question, the ladder length, let's say this is A and this point is B. So the ladder length, that means AB, which is 5 meter, right? And it leans against a smooth vertical wall. So this wall is having no friction because it is smooth. Smooth means friction nahi. So at an angle of 70 degree with horizontal. So A angle 70 degree. Horizontal side of the angle is 70 degree. As for the question. Now he is telling that the weight of the ladder is 900 newton. So weight of the ladder, let us take W, which is equal to 900 newton. So friends, see, center of gravity and moment of inertia tame padibo ki uniform rod ra center of gravity ko uthu rochi na mid point re. So AB hela gode straight bar jota ki amar ladder au tar weight ta exactly mid point rahibo. So eta AB 5 meter length mane 2.5 meter distance re weight ta athabo. So weight, you know, vertically downward, and the value is 900 newton. This is the weight of the ladder. Let the position or the point be C. And he is telling that in the question it is also mentioned that 900 newton is acting at the midpoint or middle. The ladder is at the point of sliding. So emiti achi gote human being, a man weighing 750 newton stands on a rung 1.5 meter from the bottom of the ladder. So एमती देख लैडर अच्छी आम एम चढ़ा चढ़ी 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 जी गोटे पर्टिकुलर पोजिशन जो लैडर रोचे के 1.5 मीटर डिस्टेंस बॉटम रू काउंट कर 1.5 मीटर डिस्टेंस से मनीषटा रही लैडर टा स्लीप हवा स्टार्ट कर. सो लैडर विल स्लीप और बिगिन टू स्लीप व्वेन द मैन विल बी आट दिस पोजिशन लेट आट दिस पोजिशन लेट बी. You know, according to question, a distance is 1.5 meter, right? So A to C distance is 2.5 because 5 meter is half, and A to D ro distance 1.5 meter. Our friends, our value is 80 jo manisa achi D point re 750 newton human being weight. So weight of the human being is 750 newton. You can write W, M, suppose weight of the human being or man, that is 750 newton. Calculate the coefficient of friction between ladder and floor. So obviously friction, that already he is telling that the wall is smooth, so there is no friction between the wall and the ladder because smooth. So definitely friction asibo koti floor au ladder bhitare. Jodi friction sethi bi na hoibo, then ladder cannot be in equilibrium. रही फ्रिक्शन हाउ द लैडर विल बी केप्ट. सो फ्रिक्शन डेफिनेटली अच्छी कौटी बिटवीन लैडर एंड द फ्लोर
ladder and wall भीतर friction नहीं, right? So there is friction is existing between ladder and floor, so that the ladder is in equilibrium, right? So हमको बाहर करने वाला अच्छी ladder and floor भीतर कितने coefficient of friction अच्छी, so let us take that is mu, that is to be count out. So these are the questions given values, right? So according to question again author kahuchi AB is a ladder whose length is 5 meter and the weight is 900 newton. It is placed against a smooth wall at an angle of 70 degree with horizontal. So we have to find the coefficient of friction between ladder and floor. Another thing is that when a man is standing at a distance of 1.5 meter from the bottom, then the ladder will begin to slip. So now you know the what are the forces. Definitely the ladder is finding support at point A and at point B. A point re support achi, B point re support achi. So sweetly reactions asi jibo A point re and B point re reaction asi gala normal reaction. So seta ko ame likhle R B. And A point re jo reaction asi jibo that I can write R A, reaction at A, reaction at B. Definitely. So A point re friction achi, B point re friction nahi. So A point re friction jodi achi, friction ko direction act hobo, friction ta sabu bele parallel to the plane act hobo, but ko direction ra either right ko nahole left ko, and you know friction is acting opposite to the direction of motion. So suppose ladder ta slip kala, slip kala A point re ladder ko slip karibo right ko, emti etole emti achi ladder ta emti, so slip koribo mane emti khosibo सीडी टा खसीबो माने ए पॉइंट रा राइट को जीवो बी पॉइंट आ तळ को आसीबो. सो राइट को गले फ्रिक्शन टा आसी जीवो लेफ्ट को. सो सेट पे हमें फ्रिक्शन टा को लेफ्ट को दबा एंड लेट अस कंसीडर दिस फोर्स एफ ए. व्हाट इज एफ ए? फ्रिक्शनल फोर्स एक्टिंग बिटवीन लैडर एंड द फ्लोर, दैट इज एफ ए. सो फ्रेंड्स हमें इठु जानिले ना एसी रो वैल्यू केते ना एग्जैक्टली बी बाय 2 दैट इज 2.5 मीटर. And the other things are already there. बाहर करिए अबे new कहते. So ladder just remember ladder जितने सारा problem होती है only 3 equations are important. 3 equations कौन already first chapter जब मैं पढ़ी चो, बस second chapter पढ़ी चो condition of equilibrium. Condition of equilibrium. Condition ना total forces along x direction 0 बा horizontal direction रे total force 0 जदी सिस्टम टा इक्विलिब्रियम रे अछि. total forces along y direction 0, right? And total moment at any point is 0. So ए तीनटा equation हमकु ladder रा किछि भी problem को solve कर दबो. total x 0, total y 0, total moment 0. total moment कोठि about any point, जे कोनसी point रे तमे चाहिबो मोमेंट नबो देले दैट विल बी 0, राइट? सो फर्स्ट वी विल प्रोसीड टोटल एक्स 0 इक्वेशन रो हमें स्टार्ट करबा. टोटल एक्स 0 माने एक्स रे कोन-कोन फोर्स अछि दैट इज टू बी फाउंड आउट. फर्स्ट फोर्स कोन-कोन अछि एक्स डायरेक्शन रे? आर बी अछि, एफ ए अछि, आ इक्विलिब्रियम जेहेतु हमें लिख परबा आर बी माइनस एफ ए 0 काहे कि ना आर बी टा राइट को छि, लेट्स से दैट इज पॉजिटिव. सो हमें फर्स्ट लिखले ना आर बी माइनस एफ ए equal to 0. All implies हमें इटा को आउट के रिड्यूस करिबा आर बी माइनस यू नो फ्रिक्शन रे पड़ी छ म्यू इक्वल टू एफ बाय आर. म्यू इक्वल टू म्यू कोन कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन एफ बाय आर. सो एफ केते ला म्यू इनटू आर. सो एफ ए जगह हमें को लिखबा इटी कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन केते छ म्यू. म्यू म्यू ए भी ले परबा बट म्यू सपोज काले बी रे नाही. सो ए पॉइंट रे म्यू लेट अस टेक म्यू. म्यू इनटू आर ए. सो आर बी माइनस म्यू इनटू आर ए बिकॉज़ म्यू इक्वल टू एफ ए बाय आर ए इक्वल टू 0. ऑल इंप्लाइज यू नो म्यू टू बी फाउंड आउट. सो आर बी माइनस म्यू आर ए इक्वल टू 0. सो लेट अस टेक दिस इज इक्वेशन 1. इट छाड़ दबा इक्वेशन को. नेक्स्ट टोटल वाई इक्वल टू 0 इक्वेशन को जीवा. क्लियर? सो हमें सब गुडा बाहर करबा इन टर्म्स ऑफ यू नो आर ए एंड आर बी. सो नाउ टोटल वाई 0 इटा गला कोन टोटल एक्स 0 देन टोटल वाई 0. टोटल वाई 0 रे वाई फोर्स के अछि
आरए फोर्स अछि देन 900 750 किछ फोर्स अछि कि नै सो आरए केते हे गेला ताले आरए माइनस 900 माइनस 750 माइनस 1650 इक्वल टू 0 डायरेक्टली लिखली सो एटू हमें पाई गले आरए इक्वल टू 1650 न्यूटन आरए वैल्यू वी गेट आरए राइट सो नाउ इफ यू पुट हियर देन यू कैन पर रिड्यूस द इक्वेशन टू आरबी माइनस 1650 इनटू म्यू इक्वल टू 0 राइट सो ओके एनीवे एटा एठी हमें छाड़ी दबा आरए वैल्यू पाई गले नाउ वी विल टेक टोटल मोमेंट अबाउट बी पॉइंट हम नबा किछ भी पॉइंट हम नहीं करियो टोटल मोमेंट अबाउट सपोज बी पॉइंट रे नेले काई ना हम तीनटा इक्वेशन दीटा इक्वेशन कला थर्ड इक्वेशन टोटल मोमेंट अबाउट बी इक्वल टू 0 राइट सो बी पॉइंट रे हम मोमेंट कैलकुलेट करबा तमे ए पॉइंट रे भी कैलकुलेट करबे और से ए पॉइंट रे नेले इट इज होय पर्टिकुलर केस रे सो बी पॉइंट रे नियो किस असुविधा नै बी पॉइंट रे मोमेंट जदी नबा हमर मोमेंट कहा का पई आसीबो ना आर बी पाई मोमेंट आसीबो नि बिकॉज बी देखना से जाउची सो डिस्टेंस दार 0 बाकी जते फोर्स अछि समस्त को मोमेंट आसीबो सो व्हेनेवर यू कैलकुलेट मोमेंट अबाउट बी 900 आ परपेंडिकुलर डिस्टेंस इटा दिस इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस फॉर 900 एंड दिस इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस फॉर 750 आ ऊपर चढ़ी जीवो सो मु जस्ट टिके देखु छी राइट सो एटा 70 माने ए एंगल बी 70 दिस एंगल इज आल्सो 70 राइट सो ए बी सी लेट अस टेक दिस इज ओ दिस इज डी एंड दिस इज ई कन्वीनियंस पाई ना देतले बेटर राइट एंड नाउ कंसीडर द मोमेंट मोमेंट ऑफ सेंस केम थबो बी पॉइंट रे मोमेंट नेले एफ ए सी एफ ए रो मोमेंट केम थबो ना बी पॉइंट रे फ्रेंड्स मन रखो केमि मोमेंट कार्य तो ऑलरेडी फर्स्ट चैप्टर रे पढ़ी छौ जो पटे आरो नाही सेटा को फिक्स करकी आरो साइडटा को टर्न करबा बी पॉइंट आरो जो पॉइंट रे मोमेंट करबा सो बी पॉइंट आरो को टर्न करले सी द मोमेंट फॉर एफ ए इज क्लॉकवाइज एंड आर एस एम टी ए पॉइंट में देखो 900 पाई मोमेंट पाइबा अगेन क्लॉकवाइज 750 पाई भी क्लॉकवाइज गोटे एग्जांपल छोटा एग्जांपल दो छी देखो सपोज एटा छ हेलो सो एठी मु जदी गोटे अपवर्ड फोर्स दो छी अपवर्ड फोर्स दो छी हमर बी पॉइंट अछि ना एंटे अछि अपवर्ड फोर्स देलेटा केम भी मूव करला केम मूव करला एंटी क्लॉकवाइज सो आर ए पाई एंटी क्लॉकवाइज सपोज एम टी बॉडी डा अछि ऊपर अछि बी पॉइंट एटा बी पॉइंट एटी फोर्स अछि एफ ए एम टी पडला केम भी मूव करला पडे क्लॉकवाइज सो क्लॉकवाइज राइट सो ऑलरेडी दिस थिंग्स यू हैव रेड इन योर फर्स्ट चैप्टर मोमेंट केम काढिबा को डायरेक्शन रे नाउ आई एम कैलकुलेटिंग टोटल मोमेंट आर ए पई एफ ए पई राइट सो नाउ सपोज आर ए रे मोमेंट यू नो एंटी क्लॉकवाइज सीटा को पॉजिटिव नबा बाकी सब को नेगेटिव अछि काई ना क्लॉकवाइज अछि सो आर ए वैल्यू ऑलरेडी नो सपोज आर ए इनटू व्हाट इज द डिस्टेंस आर ए रु ओ ए इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस बी पॉइंट रु आर ए रो डिस्टेंस केते ओ ए सो इटा प्लस नेले बाकी सब माइनस माइनस एफ ए एफ ए एफ ए एफ ए इनटू एफ ए इटा एट एग्जैक्टली एफ ए एक्ट हो छि एफ ए टू डिस्टेंस टा केते ओ बी राइट माइनस एथि अछि 900 900 इनटू डिस्टेंस हला सीडी माइनस 750 इनटू डिस्टेंस केते अछि डीई सो टोटल मोमेंट इक्वल टू 0 ऑल इंप्लाइज आर ए वैल्यू ऑलरेडी हमें जानि छै केते 1650 इनटू ओए ओए केते एटा टोटल टा 5 ए बीटा 5 सो ओए केते 5 एटा 70 हले 5 cos 70 5 cos 70 त्रिकोणमितीय cos 70 इक्वल टू बी बाय एस ओए बाय एबी सो ओए केतला एबी cos थीटा जोडा कि 70 अछि सो 5 cos 70 माइनस एफए फ्रेंड्स एटू हम देखो ए इक्वेशन 1 रु बा ताकु जदि मु म्यू पुट न करबी डायरेक्टली आर बी माइनस एफए इक्वल टू 0 और इंप्लाइज आर बी इक्वल टू एफए आर बी इक्वल टू एफए
सो एफ ए जगह पुट कर परिबे आरबी सो लेखो आरबी माइनस आरबी इनटू ओबी ओबी फ्रेंड्स एटा जदि 5 cos 70 हला एटा हो 5 sin 70 राइट माइनस 900 इनटू सीटी सो एट को एतिको डिस्टेंस 2.5 ये भी 2.5 सो एटा 70 डिग्री एंगल ताले एटा केते हो 2.5 ट्रायंगल रे बीसीडी राइट एंगल ट्रायंगल रे सीडी रे भूल केते हो ना बीसी cos 70 बा बीसी केते 2.5 आधा 5 रो आधा सो 2.5 cos 70 माइनस आ गेला 750 750 पई विल कंसीडर द ट्रायंगल बीडीई वेयर बीडी लेंथ यू नो टोटल 5 मीटर एटा 1.5 बोला बाकी रहला 3.5 सो 3.5 cos 70 इक्वल टू 0 सो ए टू हमें सिंपलीफाई करें कि कैलकुलेटर यूज योर कैलकुलेटर यू विल गेट आरबी आरबी वैल्यू कितने पाइबा आफ्टर सिंपलीफिकेशन यू विल गेट आरबी इक्वल टू राइट एफए सो यू कैन फाइंड सम वैल्यू सो एफए यू गेट आरए यू गेट नाउ यू कैन फाइंड म्यू कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू कितने ना एफए डिवाइडेड बाय आरए एठी हमें पाइथिबा आरबी जोडा के एफए डिवाइडेड बाय आरए 1650 बाय छे सो फाइनली आफ्टर कैलकुलेशन यू विल फाइंड म्यू इक्वल टू 0.148 सो फ्रेंड्स ए कैलकुलेशन यू विल डू ऑफ योर ओन जहां आसीओ फाइनल आंसर विल बी 0.148 दिस इज योर टास्क वेरी सिंपल आरबी केते हबो दैट यू विल फाइंड राइट Thank you.